नौवें गुरु पैदा हुए गुरु के महल में नौवें गुरु पैदा हुए गुरु के महल में नौवें गुरु पैदा हुए गुरु के महल में था अमृत सर हर गोबिंद जी की टहल में था अमृत सर हर गोबिंद जी की टहल में बहादुरी बालक की देख देख दे दिए त्याग मल को नाम तब से देख दे दिए बाबा बकाल कह दिया था आठवें गुरु बाईस मंजियों में फिर तलाश की शुरू मक्खन शालुवाणे का बेड़ा पार लगाया मक्खन शालुवाणे का बेड़ा पार लगाया गुरु ला धोरे ये लोगों को बताया चकनान की नगर बसाया नौ बादशाह जो बाद में आनंदपुर के नाम से सजा जो बाद, बाद रखनी लगा गए कुछ ऐसा सवाल सा उस देख से ही बाद में। पंडितों ने लगाई वही गुहार एक धर्म को बचाने की गुरु से की पुकार बोले गुरु चलेंगे शहादत के रास्ते हम सवार देंगे हिंदुओं के वास्ते हम शीसवार सब की आजादी पे करके दावेदारिया रोपड़ के पास दी गई थी गिरफ्तारियां गिरफ्तारियां फिर दिल्ली कोतवाली वो सदर में कैद थे फिर दिल्ली कोतवाली वो सदर में कैद थे हजारों लाखों लोग उस नदर में कैद थे उस नूर ने तो दिल्ली को पुर नूर कर दिया शहादतों ने चांदनी से चौक भर दिया शहादतों ने चाँदनी से चौक भर दिया हुआ न जुल्म अब तलक जो छल फरेब से एक कैसा पाप हो गया और अंगजेब से एक मरहला शुरू जो में हुआ, उस काम, काम में हुआ। के वास्ते तो सारा कुछ लुटा दिया परारा लखी शाह ने अपना घर जला दिया गुरु ने देखिए जिथे जहां से बल दिए जैता शीस ले लेके उसी और चल दिए उसी और चल दिए नौ साल के गोबिंद से करार किए थे आनंदपुर में पहुंच संस्कार किए थे संस्कार किए थे औरों के लिए जो गुरु शहीद हो गए फिर हर मजहब के लोग ही मुरीद हो गए जो धर्म की हिफाजतों में शीस दे गए वो नफरतों को अमन की आशीस दे गए नवा महल्ला पढ़ के अपने गुर को सिमरिए नवा महल्ला पढ़ के अपने गुर को सिमरिए नौने के लिए तेग बहादुर को सिमरिए सतगुरु ने ही सरताज से गाथा लिखाई है सब मिलके दे रहे हैं जो चादर तो देखिए मिसाल है जो हिंद की चादर तो देखिए मिसाल है जो हिंद की चादर तो देखिए मिसाल है जो हिंद की चादर तो देखिए